एक नहीं, दो नहीं, पूरी 4-4 बकरियां बनी है बाहर आंगन में। सच? मुझे तो अभी तक यही लग रहा था कि मेरे ही कान बज रहे हैं। पर किसकी है ये बकरियां? जा दीदी, अब खरीद ले 4 बकरियां और दे दे अपने सास ससुर जी को। फिर तो नहीं करेंगे ना दूर जमाई बाबू को तुझसे। वो आप लोग जैसा चाहते थे, दहेज की 4 बकरियां हैं ये सारे। बहू, बकरियां तो दिख रही हैं, पर तेरे माँ बाबा तो नहीं दिख रहे। जी, वो नहीं आए। तो फिर बकरियां कौन दे गया? कहीं चोरी तो नहीं की है ना तूने? नहीं, मतलब अचानक से 4 बकरियां आप ही बताओ। हाँ? हाँ, बकरियों के भाव तो आसमान छू रहे हैं। वही तो। अगर एक का 40-50 भी पकड़े हैं तो 200 से कम क्या होंगे क्या? चोरी नहीं की मैंने, चाहे तो कसम ले लीजिए मुझसे। तो क्या कहीं तुम रॉय चौधरियों से मांग के तो नहीं लाई ना? पक्का अनिरुद्ध बाबू से मांग लिया होगा। मैं उनकी नजरों में कितना भी गिर जाऊं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये आप कैसी बातें कर रहे हो? जमाई बाबू को कुछ नहीं पता है इसके बारे में। आपके सम्मान का ख्याल मुझसे ज्यादा किससे होगा? आप तो ना कहिए ऐसा। अच्छा, तो अचानक से ये 4 बकरियां ऐसे प्रकट हो गई? मेरी शादी बचाने के लिए और वादा पूरा करने के लिए माँ बाबा ने दूर के चाचा के हाथों भिजवाई है। फसल काटने का समय है तो वो लोग नहीं आ पाए। क्षमा करना कान्हा जी, गृहस्थी बचाने के लिए झूठ बोलना पड़ रहा है मुझे। अब तो आपको दहेज की बकरियां मिल गई है ना? अब तो इनके लिए दूसरी दुल्हन नहीं लाओगे? नहीं नहीं बहू, अब क्यों लाएंगे भला? अब हमें तुमसे कोई शिकायत नहीं है ना सुरमनी? मुझे ना ये समझ में नहीं आ रहा है कि अचानक से उन फक्कड़ों के पास इतने पैसे आ गए कि एक साथ 4 बकरियां भिजवा दी। सोचना तो ये चाहिए सुरमनी बहन कि बकरियों का दहेज देने का वादा किया था समधी जी और समधन जी ने, और वो वादा उन्होंने पूरा किया। तो अब हमें भी बहू को पूरा प्यार और पूरा अधिकार देना चाहिए, और जो हो गया सो हो गया, उसे भूल जाना चाहिए। हाँ सुरमनी, अब तो तुम्हें खुश होना चाहिए। बहू की बातें मेरी समझ में नहीं आ रही, जरूर कोई गंडगोल है। तेरा कितना भी धन्यवाद करूं बौंदीता कम ही होगा। आज तेरी वजह से मेरी शादी बच गई। ब्रावो बौंदिता। पति बाबू। बौंदिता, मुझसे नहीं, जो कहना है सबके सामने कहो। सबको पता चलना चाहिए क्या किया है तुमने। काका, बाबा, बटो। हे टुका माँ, इस नन्ही सी बौंदिता को बचा लेना। काका, बाबा। बटो।
आज फिर डांट पड़ेगी सबके सामने। पति बाबू जो कह कर गए वो तो किया नहीं, और जो किया है थोड़ा सा वो भी बटुक से करवाया है। अरे हुआ क्या अनिरुद्ध? हमारी बहू ने फिर कोई बदमाशी कर दी क्या? जाने देना अनिरुद्ध, छोड़ दे। गुस्सा मत कर हमारी बहू पे। दा हो सकता है कि उसे खुद ही गुस्सा आ रहा हो कि क्यों इतना बड़ा फैसला ले लिया उसने इस लड़की को पढ़ाने का। इसने सोचा होगा कि खुद ही बहुत अच्छा मास्टर बन जाएगा बॉम्दिता का। पर इसमें कोई आश्चर्य की बात है क्या? कभी भी किसी तमाशे के बिना कोई काम किया है इस लड़की ने? बताओ बॉन्दिता, क्या किया है तुमने? अरे बताओ बॉन्दिता, मैं नहीं बताऊंगा, तुम खुद बताओगी। चलो। पति बाबू भी कैसे हैं? जानबूझकर शर्मिंदा करना चाहते हैं मुझे। सच कैसे बताऊं सबके सामने कि मैं क्यों नहीं कर पाई पढ़ाई? कोई बात नहीं, अगर बॉन्दिता नहीं बताती तो मैं ही बता देता। हाँ बाबा, बॉन्दिता ने फिर तमाशा खड़ा कर दिया। मैं जानता हूं ये सुनकर आपको कोई आश्चर्य नहीं हुआ है, पर मैं आश्चर्यचकित हो गया। आश्चर्यचकित हो गया हूं ये देखकर। मैंने बॉन्दिता से 50 बार लिखने के लिए कहा था, है ना बॉन्दिता? और बॉन्दिता ने पूरे 50 बार लिखा है काका, हर बार बिल्कुल सही लिखा है, ये देखिए। इसका मतलब कॉपी पे लिखने का सारा काम पूरा कर दिया था बट्टुक ने। वाह, तो आपने मुझे भागो कहकर क्यों डांटा था? पता है, मैं तो भागो समझकर भागने वाली थी, पर डर कर खड़ी रह गई। बॉन्दिता, मैंने डांटा नहीं था तुम्हें, मैंने ब्रावो कहा था। ब्रावो का मतलब होता है शाबाश। मैंने कहा था शाबाश बॉन्दिता, शाबाशी वाला काम जो किया था तुमने, इसीलिए आज गर्व से कहूंगा मैं, बॉन्दिता बदमाश बॉन्दिता नहीं, शाबाश बॉन्दिता है। और चिंता मत करो, एक बार तुम ये पढ़ना लिखना सीख लो, फिर मैं तुम्हें अंग्रेजी भी सिखाऊंगा। अब ये अंग्रेजी क्यों सीखनी है? और मुझे तो लगता है इसका इनाम भी मिलना चाहिए बॉन्दिता को। अरे हमें तो पहले से ही पता था कि एकदम हीरा है हमारी बहू, हीरा। और आज तो वो ब्रजवासी जी के चमत्कारी कान्हा जी ने भी कह दिया कि एकदम कुशल गृहिणी बनेगी ये। माँ लक्ष्मी और अन्नपूर्णा के जिस सांचे में हम उसे ढालना चाहते थे ना, एकदम वैसी ही ढलेगी हमारी बहू। अरे पढ़े या ना पढ़े,
इससे इसके कुशल गृहिणी बनने पे कोई असर नहीं पड़ने वाला। बहू हम बहुत खुश हैं। एक ही दिन तपस्या की है मैंने कान्हा जी की, और देखो कितनी मदद कर रहे हैं मेरी कान्हा जी। पहले बकरियां देखकर संपूर्णा दीदी की शादी बचाई, और यहाँ पहली बार घर में सब खुश है मुझसे। काका काका एक मिनट, आपने क्या कहा? ब्रिजवासी से मिले थे? हाँ काका ढोंगी है वो ब्रिजवासी। मैं भी मिला था उससे, कोई चमत्कार वमत्कार नहीं है उसके पास। आज नहीं तो कल आप खुद आएंगे कान्हा जी के दरवाजे पर। बस ठग रहा है वो लोगों को। अगर आपसे कुछ कहा है तो आपको भी काका। क्या कह रहा है अनिरुद्ध? तबीयत ठीक है? काका आप क्या कह रहे हैं? कभी आपने देखा है किसी मूर्ति को कुछ बोलते हुए? हाँ मूर्तियों को कभी दूध पीते देखा है काका आपने? काका बस भोले लोगों को बेवकूफ बनाने का आसान तरीका है और कुछ नहीं है। चमत्कार होता है पति बाबू। कान्हा जी बोलते भी हैं और दूध भी पीते हैं। इसमें कुछ भी झूठ नहीं है। बड़े चमत्कारी हैं बोलने वाले कान्हा जी। तुम वो ब्रिजवासी से मिली हो? देखा है तुमने उसे? पति ना बहन ना किसी और को इस तपस्या के बारे में बताओगी तुम। यूं समझ लो कि ये सिर्फ तुम्हारे और कान्हा जी के बीच का भेद है। कुछ पूछ रहा हूं मैं वंदिता। वंदिता तुम्हें कैसे पता है ये सब? मैं कुछ पूछ रहा हूं, बताओ ना। अरे बोलो। फंस गई वंदिता। पति बाबू को सच कैसे बताएगी अब?